क्या आपका भी रात या सुबह को नाक बंद हो जाता है, बार बार जुकाम होता रहता है, एलर्जी की समस्या रहती है, खांसी रहती है, ब्रीदिंग की किसी समस्या से सफ़र कर रहे हो या लंग्स की किसी समस्या से, तो हम रोज़ सुबह भस्त्रिका का अभ्यास करेंगे। आपको ये अभ्यास 30 सेकंड से 1 मिनट तक करना है। इसमें मुंह हमारा बंद रहेगा, हम नाक से ही गहरी सांस अंदर लेंगे और नाक से ही छोड़ेंगे। इसमें आपने हाथों की मूवमेंट पर वही ध्यान देना है।